योगेश जी, आज हम आपके लिए शायरी का बेहतरीन रिंगटोन वीडियो लेकर आए हैं। योगेश जी, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। इश्क तो सिर्फ एक इत्तेफाक है, इश्क तो सिर्फ एक इत्तेफाक है। मोहब्बत दो दिलों की मुलाकात है, मोहब्बत दो दिलों की मुलाकात है। ये सब कुछ भुला देती है जवानी में, ये सब कुछ भुला देती है जवानी में। प्यार तो एक खिलता हुआ गुलाब है, प्यार तो एक खिलता हुआ गुलाब है।